नमस्कार माझा महाराष्ट्र लाईव्हच्या विशेष बातमीपत्रामध्ये आपलं स्वागत आहे ग्रामीण पोलीस ठाणे हद्दीत दोन दिवसात दोन खून ग्रामीण पोलीस ठाण्याच्या हद्दीत खुनाच्या घटनांची मालिका सुरूच आहे दोनच दिवसापूर्वी हिलाल नगर भागामध्ये दारूच्या कारणावरून एकाचा खून झाला होता तोच पुन्हा बुधवारी पहाटे मुजामपेठ रहीमपूर भागामध्ये सराईत गुन्हेगार असलेल्या एका तरुणाचा खून झाल्याची घटना घडली पुलिस ने अवघ्या संबंध लाइव में आप सभी का स्वागत है आज नांदेड़ शहर में ग्रामीण पुलिस स्टेशन के हद में दो दिन में दो खून हो गए चौदह तारीख को सैयद सलमान का हिलाल नगर में खून हुआ था कल रात सोलह तारीख को शेख शहबाज शेख शकील रहने वाला रहीमपुर मुजामपेट के एरिए में उसका कत्ल हुआ है जिस तरीके से नंदेड़ शहर में हमने बताया है कि कत्ल के वारदात किस तरीके से बढ़ गए हैं और इसका कारण क्या है ये भी हमने बताया है ऐसे तो चलते कहीं दफ़ा ये कई किडकोड कारण से या जुए के वजह से या फिर दारू के वजह से और शेख शहबाज का जो खून हुआ है वो है अफेर के एक लड़की के अफेयर के चक्कर में खून हुआ है ऐसा पुलिस बता रही है और जिस तरीके से नांदेड़ शहर में खूनों की घटना बढ़ रही है अवैध धंधे बढ़ रहे हैं इसको लगाम लगाना ज़रूरी है क्यों तो नंदेड़ शहर में लोग इतने खौफ में हैं नांदेड़ के लोगों को डर लग रहा है कि नांदेड़ में रहने के लिए इस तरीके से गुनहगारी बढ़ गई है और आए दिन खून पे खून होते जा रहा है इस तरीके से नांदेड़ के ग्रामीण पुलिस स्टेशन में ये दो दिन में दूसरा खून है जो आज उसके एफ़ चालू है और ऐसा भी बताया जा रहा है कि जो जिसका खून हुआ है शेख शहबाज़ का वो भी गुनहगार था जिस पे उस पर पाँच केसेस है और वो क्रिमिनल था उस पर बंदूक के कहीं गुने दाखिल है ऐसा पुलिस की तरफ से बोलना है और तीन आरोपी को पुलिस ने अभी अटक किया है और एफ तपास अभी चालू है और कार्रवाई अभी हुई नहीं एफ लिखना चालू है और हमारी कल भी जो है हम फिर यदि के भाई से मुलाकात करेंगे और एफ होने के बाद उनका क्या बोलना है वो भी हम कल बताएंगे ताजा बारम पहाड़ी माझा महाराष्ट्र लाइव या आम न्यूज चैनल सब्सक्राइब करा वीडियो आवैस वीडियोलाइक लाइक आ शेयर ही करा